कुछ भी कर लो, बस मारना नहीं है आप। जंगल ही है, ठीक ना। गेहूं सांप सारे जंगली रहते, घर में बैठने वाला कौन रहता है? नहीं है गेहूं। जाने दो ना, फिर उधर जाने दो, जा रहा है, जाने दो उधर, जाने दो ना। वो घुसेगा ही नहीं, वहाँ पे घुसेगा ही नहीं। ले बोतल ले, वो लेके आ रहा है बोतल। मारना होता है